फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज पुणी गोटे धमाका फूड ब्लॉग हवा जाऊँगी चिकेन संगकु अरुआ। तो फाइनाली माने आम अरेंजमेंटा हवा हवा उपर बर्तमान राति 10टा तो सरू सरू बोधे 11-12टा हो किंतु आम चेष्टा करूँ बेले कर बेले खाई घर जावाई। तो सबूर वीडियो बर्तमान डिटेल्स दिहब केमी कौन चिकेन बनाऊँ प्रोसेस सेम होटेल विजु भाई होटेल आउ सेम मेकर विजु भाई मास्टर सेफ आम विजु भाई सी बनइबे चिकेन आउ अरुआ। तो बर्तमान जी बजार चिकेन अरुआ पूरा किणी आनिकी आरंभ करिए। तो चलो बास्नाटा रेडी चिकेन भी ऑलमोस्ट रेडी होगा बस टमाटर काटुंट काकुड़ी कटा हम गोटा सालाड हम पूरा चांगा कि रेडी दही बस सालाड होगा चिकेन रेडी मस्त ग्रेवीटा गरम मसला ऐड कर हमू डाके कथा गरम मसला ऐड है सो ब्लॉग रे में कहू बर्तमान गरम मसला ऐड हबो आरे मुडी काम सारी ना तू वीडियो करू जे राती पाइयो ना जा भी होई जे बढ़िया है लाइट रो बहुत जो चिकेन रंग फिका पड़ी है न देखा दो बढ़िया बाकी खाइले टेस्ट केमती सेटा खाइला बेले जना पड़िबो। बर्तमान चिकेन रेडी हमरो काकुड़ी सालाड भी रेडी आउ एथरे हमरो अरुआटा भराई के अछि। तो बर्तमान खाइले पर कोन हबो ना आपण आ पर पकेबे मरीच पड़िबो अच्छा काचन रो पड़िबो अच्छा आउडा को रखि जंदी नुचे मीट मसाला पड़िबो अच्छा आपण ए 300 पकेबे केतळ पकेबे पड़िबो टिके ठंडा हला परे आपण आको पकेबे अच्छा पकेले धन्यवाद दूसरे टेस्ट आसो मरीच पड़िबो अच्छा और काचन पड़िबो मीट मसाला मैं आउडी गले पड़िबो रेडी उड़े चला परे जिम भीतर पकेबे ओके रेडी तो फ्रेंड्स भाभी आम बोधे रोषे कार्यक्रम सर सर राति 11 को 12 हो सेमती किसी भी घटला आम 10टार उठे रोषे आरंभ करूँ 10:56 सुधा पूरा रोषे एंड खाई पी आराम से आम 11:30 सुधा घर जापर। तो मानिया पड़े विजु भाई को एक्सीलेंट रोषे माने 10:06 भितर तो रोषे आप देखिले केमती कौन होती बर्तमान खाइया पर जना पड़ो रोषेर टेस्ट केमती होते कम समय जेहेतु तो बाकी टेस्टा जना पड़ो खाइला बेले। तो बर्तमान चलो सीधा खाइबा टेबुल बर्तमान खाद्य कार्यक्रम आरंभ है। विजु भाई आमर बाढ़ुंट चिकेन अरुआ और सालाड गोटा सॉलिड मजार कर मुझे चाखी सारे टेस्ट एकदम आउटस्टैंडिंग है पूरा मैंने जहाँ कहती पूरा ग्लोबल टेस्ट भाई दही दियो हाँ
भाई टे देख भाई आम बहुत कष्ट कर 10:56 भितर पूरा ये सारा आइटम सब रेडी कर रखुन लुकिंग जहाँ अच्छी देख लुक्सटा देख चिकेन लुक्सटा देख के ग्रेवी अच्छी आउ टेस्ट तो मुझे एक्चुअली मैंने बाड़ू बाड़ू आगे खाईदेली टेस्टा सतरे बहुत सुंदर होती आज गोटे हठातिया प्रोग्राम दीपू भाई सहित तपन भाई सहित बिजू भाई सागर मुझे बहुत ही बढ़िया है एक्चुअली आमर एमती बेले बेले मझे मझे हुए आगू आगू हम कि जिनस है माने प्रोग्राम गोटे एमती माने कहते हठातिया प्रोग्राम जहाँ कहते खाओ ना नेक्स्ट ब्लॉग रे बिरियानी हम शनिवार दिन आम मार्केट बंद अच्छी बिरियानी हो रड हो बिरियानी भिडियोटा निश्चय पड़ो तो बर्तमान रेडी रेडी करियानी खाइबा चिकेन सांगकू आमर अरुआ ता सांगकू सालाड तो चलो खाइबा स्टार्ट करदा आम तो खाऊँ तो भिडियो केमती लगा कमेंट सेक्शन निश्चिंत आप मतामत रखिए तो रही जय जगन्नाथ।